यूट्यूब चैनल खुशी कुमार हादौर। ये देखिए सो रही है अभी हमारी भाई महाराज, जब जाओ। ये देखिए लड़ाई मार रही है। जगो नहीं सोने दो ना, उठो सोने दो यार, रात को सो नहीं भाई। पापा ने कराटे मारे बहुत जोर जोर से, पापा ने कराटे मार मार के सो नहीं दो। आजू आजू ए बेटू ने ढुल्लो कहाँ जाए लेंगे होंगी, तुम बताओ जल्दी से। तो ठीक हो गई हो है, आई दैया रे, आई चाट लो, आई दैया रे। ऐसे लल्ला सुनो ना, आजू बाजू है मेरी, आजू बाजू है, आजू बाजू है मेरी, आजू बाजू भाग गई भाग गई। तो हेलो फ्रेंड, मेरी वीडियो को देख के ज़्यादा प्यार दे और वीडियो को शेयर कर। देखो अभी हम सो के उठे हैं। इस कटीलो मुझे जगा दिया था, मेरे पापा आए थे। मेरे पापा इतने खर्राटे मारा था, इतने खर्राटे मारा था, रात के हम सो ही नहीं पाए। ए अजू अजू गिर गया वो। हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माई ब्लॉग। नए ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। और आप सभी लोग कैसे, उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों अभी आज मैं सुबह लेट सो के उठी हूँ क्योंकि मेरे पापा रात भर खर्राटे मार रहे थे, मैं सो ही नहीं पाई। तो पापा आए हुए थे, आज सुबह वो चले गए हैं क्योंकि मेरा घर बहुत दूर है। सुबह निकलते हैं वो 5 बजे, तब शाम को यानी रात के 8-9 बजे तक पहुँचते हैं जाके घर पर। तो आप लोग खुद भी देखिए मेरा घर कितना दूर है। तो मैं तो सो रही थी, इस चिमकांडी ने मुझे जगा दिया, मुझे जगा के भाग गई वो। क्या बताऊँ, अब मेरे इनका टाइम भी हो रहा है। घड़ी में देखिए कितना टाइम हो रहा है, 8 बजने जा रहे हैं। अभी मैं क्या करूँगी, आटा गूँधूँगी, आटा जल्दी जल्दी गूँधूँगी। रात को भरवा भिंडी बनाई थी वो रखी हुई है, उसी सब्जी को गर्म करूँगी क्योंकि टाइम इतना बचा ही नहीं है कि और सब्जी बनाऊँ मैं। और फिर उसके बाद आटा गूँध के परोठी सेक दूँगी, वो अपना लेकर चले जाके। मैं तो अपना पूरे दिन घर में रहूँगी, मेरा कोई काम नहीं है। तो चलो बैक टू बैक आपको दिखाते हैं, आपसे मिलते हैं। तो दोस्तों सपोर्ट कीजिए, प्यार दीजिए और अपना प्यार आशीर्वाद बना के रखिए आप सभी को। जय श्री राम। पहले नीचे बिस्तर समेट देती हूँ मैं। बिस्तर समेट के तब काम करती हूँ ना मैं, बिस्तर समेट दूँ पहले मैं, बहुत काम हो जाता है। ये तो बच्चा टाइम लगा मुद्दा हुआ है। चटाई बिछाया था, सोया था, कंबल बिछाया था चिमकांडी की वजह से। बिस्तर समेट दें, अब ना फटाक से पहले आटा गूंद लें। दोस्तों इसको लगाई है भूख, तो ये देखो ब्रेड कैसे ले रही है। ये इसको सुबह सुबह भूख लगाई, ब्रेड ही खाती है। पता है आप लोगों को, बहुत बड़ी नेता है, प्रधानमंत्री की औलाद है अंबानी। रोटी चावल नहीं खाती है, बहुत दुष्ट है। जो जल्दी से आटा गूंद लेती हूँ। दोस्तों आटा जा रही हूँ गूंदने में। तो दोस्तों हमारे ब्लॉग को ज़्यादा ज़्यादा प्यार दीजिए, सपोर्ट कीजिएगा। और आप लोग घर आज क्या क्या हो रहा है, सुबह चाय नाश्ता हुआ आप लोगों का कि नहीं हुआ है। मैं जल्दी से आटा गूंद पहले, आटो गीलो है तो जल्दी के चक्कर में। आटा बहुत जल्दी गूंद देता हूँ। ये देखो एक यहाँ से लपेट देता पूरा आटा, दूसरों हाथ से खाने की जरूरत तो नहीं पड़ा था। आटा गूंदे जा रे, आटा गूंदे जा रे, आटा वाटा वाटा वाटा, आटा हमारा गूंद गयो है। ए लो भैया, लो दोस्तों आटा भी गूंद के टिका दी, आटा भी गूंद दिया मैंने। ये रहा मेरा चिकला। अब कुछ नहीं, जल्दी से रोटी सेकूँगा दोस्तों। खाना लगा के उनको भेज कर अभी फिर मिलते हैं हम।